ओम जेपी योगा में आप सभी का स्वागत है। मैं जितेंद्र प्रसाद सिन्हा। आज एक प्राणायाम जिसका नाम है उज्जयी प्राणायाम आपको बताने जा रहा हूँ, करके दिखाने जा रहा हूँ। उज्जयी प्राणायाम का शाब्दिक अर्थ क्या है? उज्जयी मतलब कि जय प्राप्त करना। जय किस पर प्राप्त करना? अपने शरीर में जो प्राण है, प्राण का प्रवाह है, उस पर जय प्राप्त करना उज्जयी प्राणायाम कहलाता है। इसको जय जब प्राप्त करते हैं तो बहुत से रोग आपके शरीर से ठीक हो जाते हैं। ये स्त्री पुरुष दोनों कर सकते हैं और ये बहुत ही शक्तिशाली प्राणायाम है। ये प्राणायाम से शरीर के आंतरिक और बाह्य दोनों तरह से लाभ मिलता है। यह शरीर पर सूक्ष्म रूप से प्रभाव डालता है। ये शरीर के जो नाड़ी संस्थान हैं उस पर बहुत गहरा प्रभाव डालता है। सबसे बड़ा इससे लाभ यही है कि यह धड़कन को न्यून करता है, जिससे क्या होता है कि जो रक्तचाप है, जो हाई बीपी है, उसको ये लो करता है। जिनको हाई बीपी का रोग है वो ये करने से आपको ये जो है सामान्य हो जाता है और रोग ठीक कर देता है। यह शरीर में शिथिलता प्रदान करता है। गले में 2 अंग है जो आपको रक्तचाप को संतुलित करता है। उसका नाम है कैरोटिड साइनस। कैरोटिड साइनस जो है दोनों साइड में रहता है। जब इस उज्जयी प्राणायाम के द्वारा उस पर हम लोग दबाव डालते हैं, दबाव जब पड़ता है तो ये क्या करता है कि रक्तचाप को आपको नियंत्रित करता है, रक्त के दबाव को नियंत्रित करता है, जिससे कि आपका ब्लड प्रेशर जो है आपको समान हो जाता है और आदमी स्वस्थ होने लगता है। अब है कि अब ये कैसे किया जाता है। इसको 3 विधि से करेंगे। पहला खड़े होकर, दूसरा लेटकर और तीसरा बैठकर। तो सबसे पहले खड़े हो जाएंगे और खड़ा होने का जो तरीका है, ये दोनों एड़ी को सटाएंगे और दोनों पैर में 45 डिग्री का कोण बनाएंगे। दोनों कंधे सीधे हों, दृष्टि सामने हो, न नीचे करना है न ऊपर करना है, एकदम सामने देखना है और हाथ को ढीला रखना है। अब इस श्वास को बाहर निकालेंगे। अपने शरीर के अंदर में जो भी श्वास है उसको बाहर करेंगे। अब बाहर करने के बाद आपको धीरे धीरे नासिका से धीरे धीरे श्वास को लंबा भरेंगे। इतना भरेंगे, अधिक से अधिक जितना आपका कैपेसिटी है भरने का उतना कैपेसिटी में श्वास को भरेंगे। श्वास भरने के बाद क्या करना है कि कुंभक लगाना है। अब कुंभक लगा लिए। अब कुंभक लगाने के बाद पूरा शरीर में तनाव देंगे, नख से सीख तक, नीचे से लेके पूरा बॉडी में पूरा तनाव देंगे, जिसमें कि छाती बाहर होगी, पेट भीतर होगा, हर एक अंग जो है तना हुआ होगा। इससे क्या होता है कि प्राणों का प्रवाह जो है पूरा तेजी से पूरा शरीर में दौड़ता है और उस पर आपको प्राण पर नियंत्रण प्राप्त करते हैं। तो आइए देखते हैं। पहले श्वास को खाली करेंगे। आप श्वास को भरेंगे। पूरा अंग को टाइट। धीरे धीरे श्वास को बाहर कर देंगे। जितना देर आराम से आप कुंभक लगा सकते हैं, रोक सकते हैं, उतना देर तक श्वास को आपको रोकना है। अब पूरा बॉडी में तनाव होना चाहिए, पूरा बॉडी जो है आपको टाइट होनी चाहिए। और धीरे धीरे जब श्वास देखें कि अब रोकने के लायक नहीं है तो धीरे धीरे श्वास को आपको आउट कर देना है। तो ये हुआ एक राउंड। इस तरह से थोड़ा सा रुकेंगे और रुक करके थोड़ा सा आराम करेंगे, रिलैक्स लेंगे और फिर इसके बाद दूसरा राउंड करेंगे।
ये 2 या 3 बार ही किया जाता है। 24 घंटा में यदि वो करनी है तो 2 बार कर सकते हैं। ये हुआ खड़े होकर। अब है इसमें जब हम लोग श्वास को जब खाली करते हैं तो ये इसमें आपको मन में ये उत्साह होनी चाहिए कि हमारे अंदर में जो भी रोग है, जो भी दूषित पदार्थ है, दूषित टॉक्सिन है, वो शरीर से बाहर हो रहा है। एक चीज़ पर ध्यान देनी है कि कितने लोगों को ये करने में चक्कर आ जाती है। तो उनको क्या करना है, क्यों चक्कर आती है कि जहाँ जो बंद हवा है, जहाँ ओपन वायु नहीं है, वहाँ पर जो है खुला हवा इसमें चाहिए। बहुत खुला हवा में ये किया जाता है तो उसमें चक्कर कितने लोग आ जाती है। तो इसमें वो लेट कर सकते हैं, उसमें चक्कर नहीं आएगी। तो दूसरा जो विधि है लेट कर करने वाली, तो लेट जाना है, बस सामान्य विधि है। लेट जाना है, लेट करके लंबी गहरी श्वास को खाली करना और फिर श्वास को भरने के बाद पूरा शरीर में तनाव देना, पूरा शरीर को कड़ा करना। ये दूसरा विधि है। अब हम आते हैं तीसरा विधि जो कि बैठ किया जाता है। तो इसमें जो आपको उज्जयी प्राणायाम है, इसमें जो आपको ये श्वास जो है गले से श्वास को खींचा जाता है। जैसे श्वास, जैसे हम कोई आवाज़ निकालते हैं तो श्वास को पहले भरते हैं और उसमें जो आपको लैरिंग्स है जिससे कि आवाज़ निकलती है, तो उससे जब श्वास को छोड़ते हैं तो आवाज़ निकलती है। लेकिन इसमें क्या होता है कि अब ऊपर से श्वास, जब श्वास लेते हैं तब आवाज़ निकलती है, उल्टा क्रिया होता है। तो विंड पाइप है, उसके बीच में आपको थायराइड ग्लैंड्स है, वो क्या होता है कि करने से उसमें वाइब्रेशन होता है, उसका जो है एक्सरसाइज होता है और जो जिनको थायराइड का रोग है वो ठीक होने लगता है। इसको कैसे करते हैं, पहले इसको टुकड़ा में करेंगे। श्वास जो है आपको गले से श्वास को खींचना, पहले टुकड़ा में खींचेंगे, इसके बाद लंबा श्वास के खींचते हैं। उसके बाद इसका टेक्निक क्या है कि आपको जीभ को फोल्ड करके तालू में सटाते हैं, तालू में सटा करके उसको और पीछे ले जाते हैं, जिससे कि जो भी आवाज़ है वो आपको ज़्यादा आवाज़ बाहर नहीं हो, धीमी गति से आवाज़ हो। खेचरी मुद्रा इसको कहते हैं। तो पहले इस जीभ को क्या करेंगे कि इसको मोड़ करके और पीछे की तरफ ले जाएंगे और गले से श्वास को खींचेंगे। अब इसको लंबा खींचेंगे। ये गले से श्वास को खींच करके कुंभक लगाते हैं। और कुंभक जितना देर तक आप रोकेंगे उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। और धीरे धीरे सिर को उठा करके इसके लेवल में ले जाकर श्वास को बायां नासिका से निकाल लेते हैं। जब श्वास को हम अंदर जब ले जाते हैं, आवाज़ करते हुए जब अंदर जाती है वायु, तो क्या होता है कि धीरे धीरे वो गर्म होने लगती है। जब गर्म हो जाती है तो उसको गर्म किससे निकाला जाता है, वो बायां नासिका से, ठंडा वाले से निकाल जाता है। तो ये हुआ एक राउंड। इस तरह से 5 राउंड करते हैं, जिससे कि आपको पूर्ण रूप से लाभ मिलता है। और एक थोड़ा सा सावधानी यही है इसमें कि ये खाली पेट किया जाता है, खाली पेट हो। और समय कब है तो सुबह का समय सबसे अच्छा है। और जो रोगी हैं उनको सुबह और शाम दोनों टाइम करना है। 5 बार करनी है या 10 बार करनी है तो कर सकते हैं, जिससे कि आपको पूर्ण रूप से लाभ हो। आज के लिए इतना ही। बस शुरू से अंत तक देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद। यदि ये वीडियो आपको अच्छा लगे तो इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट्स करें, सब्सक्राइब करें, जिससे कि आपको अगला वीडियो तुरंत आपके पास पहुंचे, आप उसको देखें। तभी को ओम धन्यवाद।